Good morning to all. Myself, Dr. Ashwin Kumar, PGD Commerce, Kendriya Vidyalaya, BHEL, Haridwar. I am going to take the topic, the principle of management given by Sir Henry Fiore. Division of work. As per the division of work, work should be divided into small tasks. Each employee should be trained in the job which he has to perform. This process is called division of work. Division of work helps in specialization and results in increased output by making employees more efficient. So, division of work ke according जो फर्म का या जो बिजनेस का जो वर्क है दैट मस्ट बी डिवाइडेड इनटू द डिफरेंट स्मॉल पीसेस एंड दैट वर्क द पीस ऑफ द वर्क मस्ट बी अलॉटेड टू द रेस्पेक्टिव एम्प्लॉई हु इज वेल ट्रेंड इन देयर रेस्पेक्टिव वर्क इफ द एलोकेशन ऑफ द वर्क इज डिवाइडेड सच then the quality of the work that will be improved. Division of the work will help in specialization and the result will be better and there will be the increased output by making employees more efficient and the worker will be more efficient by doing the work repeatedly. For example, in bank, one person is receiving cash, one is giving cash, one is making entry in passbook, one is giving loan, one is doing FD, etc. So, in the bank, the work is divided and the bank operate it efficiently. Division of the work. If the division of the work is applied, the positive effect of this principles will be number one, advantages of specialization, number second, improvement in efficiency, third, quality of work, and decreased wastage of resources. And if the principle of division of work is not applied, then what will be the consequences? The consequences of violation of this principle. Number one, lack of efficiency. There will be no specialization. And number three, chances of duplication of work. Authority and responsibility. As per the this principle, authority means power to take decisions and give order and instructions. Responsibility is the obligation to perform to give task within a specific period of time. According to Fiore, there should be a balance between the powers given to a person and that the job to be performed by him. Authority without responsibility may be misused and less authority can make one's performance ineffective. Is principle of management ka seedha sa matlab hai ki authority बिना किसी रेस्पॉन्सिबिलिटी के या रेस्पॉन्सिबिलिटी बिना किसी अथॉरिटी के वो ठीक नहीं है. रेस्पॉन्सिबिलिटी एंड देर शुड बी द बैलेंस इन बिटवीन द रेस्पॉन्सिबिलिटी एंड ऑब्लिगेशंस. अगर किसी एम्प्लॉई को कम अथॉरिटी दी जाती है उसके रेस्पॉन्सिबिलिटी के मुकाबले में तो देन डेफिनेटली
ही विल नॉट परफॉर्म वेल एंड इफ अथॉरिटी आर गिविन मोर इन कंपेरिंग टू द रेस्पॉन्सिबिलिटी तो देर में बी द मिस यूज ऑफ द अथॉरिटी बोथ द कंडीशन आर रॉन्ग अथॉरिटी एंड रेस्पॉन्सिबिलिटी एग्जाम्पल इफ एन एम्प्लॉई इज टू बी आस्क्ड टू परफॉर्म द जॉब ऑफ ए कैश क्लर्क देन ही शुड बी अलाउड टू टेक केयर ऑफ ऑल जॉब रिलेटिंग टू सच जॉब लाइक एक्सेप्टिंग मनी इन कैश डिमांड ड्राफ्ट मेकिंग रीपेमेंट ऑफ कैश पासिंग एंट्री इन द पासबुक एक्सेट्रा पॉजिटिव इफेक्टिव ऑफ द प्रिंसिपल नंबर वन हेल्प इन मीटिंग द रेस्पॉन्सिबिलिटी ऑन टाइम सेकेंड नो मिस यूज ऑफ अथॉरिटी इफ दिस प्रिंसिपल इज नॉट फॉलोड द कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ वायलेशन ऑफ दिस प्रिंसिपल विल बी नंबर वन डिले इन वर्क ड्यू टू द लेस अथॉरिटी सेकेंड मिस यूज ऑफ अथॉरिटी ड्यू टू एक्सेसिव अथॉरिटी डिसिप्लिन इट रेफर्स टू द कंप्लायंस ऑफ रूल्स एंड रेगुलेशंस बोथ बाई सुपीरियर एंड सबॉर्डिनेट वर्किंग एट डिफरेंट लेवल इन एन ऑर्गेनाइजेशन इट इज असेंशियल फॉर स्मूथ फंक्शनिंग एंड जनरली फोर्स्ड बट वॉलंटरली डिसिप्लिन इज आइडियल गुड डिसिप्लिन इज द रिजल्ट इफेक्टिव लीडरशिप इट कैन बी बेस्ट मेंटेन बाय नंबर वन हैविंग गुड सुपीरियर एट ऑल लेवल फॉलोइंग कोड ऑफ कंडक्ट रूल्स एंड रेगुलेशंस जुडिशियस एप्लीकेशन ऑफ पेनल्टीज एग्जाम्पल द एम्प्लॉइज मस्ट ऑनर देयर कमिटमेंट्स टूवर्ड्स द ऑर्गेनाइजेशन बाय वर्किंग इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली ऑन द अदर हैंड सुपीरियर मस्ट ऑल्सो मीट देयर कमिटमेंट्स बाय मीटिंग देयर प्रोमिसेस ऑफ इंक्रीमेंट्स प्रमोशंस वेजेस रिविजन्स एक्सेट्रा पॉजिटिव इफेक्ट ऑफ दिस प्रिंसिपल नंबर वन सिस्टमेटिक वर्किंग इन द ऑर्गेनाइजेशन इम्प्रूव एफिशिएंसी कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ वायलेशन ऑफ दिस प्रिंसिपल नंबर वन डिसऑर्डर कंफ्यूजन एंड क्योर्स नंबर सेकेंड वेस्टेज ऑफ रिसोर्सेज इन द एब्सेंस ऑफ डिसिप्लिन डिले इन वर्क ड्यू टू एब्सेंस ऑफ रूल्स अगर हम डिसिप्लिन को फॉलो करते हैं डेफिनेटली देर विल बी द सिस्टमेटिक वर्किंग इन द ऑर्गेनाइजेशन वर्क सिस्टमेटिक वे में होगा एफिशिएंसी इम्प्रूव करेगी अगर ये डिसिप्लिन रूल्स अप्लाई नहीं किया जाता उस केस में डिसऑर्डर कंफ्यूजन एंड क्योर्स रहेगा एंड देर मे बी द वेस्टेज ऑफ रिसोर्सेज इन द एब्सेंस ऑफ डिसिप्लिन लाइक दैट देर मे बी द डिले इन द वर्क due to the absence of the rules or not following the rules. Next, subordination of the individual interest to general interests. As per this principle, the interests of the organization must give priority over the interests of the individual or employees and personal interests must be sacrificed for the goals of the organization. The manager can show by his exemplary behavior by not misusing his authority for personal favors. इस प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग किसी भी कर्मचारी को किसी भी हायर अथॉरिटी को अपने पर्सनल इंटरेस्ट के लिए काम नहीं करना है नहीं करना चाहिए बल्कि ऑर्गेनाइजेशन के फेवर में अपने पर्सनल इंटरेस्ट को सेक्रीफाइस करना चाहिए The manager can show his exemplary behavior. वो अपना एक exemplary behavior show कर सकता है बिना किसी
मिसयू अपनी हर धरती को मिसयूज किए बिना. फॉर एग्जाम्पल द मैनेजर मस्ट कंपेयर द प्राइस एंड क्वालिटी ऑफ एनी मशीन और रॉ मेटेरियल बिफोर इट्स परचेज एंड गिव ऑर्डर टू द बेस्ट सप्लायर रादर देन गिविंग ऑर्डर हिज ओन रिलेटिव बाई मिस यूजिंग हिज पावर. अगर किसी मैनेजर का कोई अपना पर्सनल रिलेटिव फ्रेंड्स अगर किसी चीज में डीलिंग करना है, रॉ मेटेरियल में डीलिंग कर रहा है, मशीनी में डीलिंग कर रहा है या किसी और प्रोडक्ट में डीलिंग कर रहा है जिसकी रिक्वायरमेंट उस फर्म को है, तो उस केस में अपने फेवर को ध्यान में ना रखते हुए ऐसे सप्लायर से सामान खरीदना चाहिए, मशीन खरीदना चाहिए, रॉ मेटेरियल परचेज करना चाहिए जो फर्म के फेवर में हो, जिसकी प्राइस कम हो. नेक्स्ट, पॉजिटिव इफेक्ट ऑफ दिस प्रिंसिपल. नंबर वन, अचीवमेंट ऑफ ऑर्गेनाइजेशन गोल्स, कोऑर्डिनेशन बिटवीन इंडिविजुअल एंड ऑर्गेनाइजेशन गोल्स एंड कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ द वायलेशन ऑफ दिस प्रिंसिपल मीन्स इफ द सबॉर्डिनेशन ऑफ इंटरेस्ट इंडिविजुअल इंटरेस्ट टू जनरल इंटरेस्ट इज नॉट फॉलोड इन दैट केस द कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ द वायलेशन ऑफ दिस प्रिंसिपल विल बी एज फॉलोज. नंबर वन, नो अचीवमेंट ऑफ ऑर्गेनाइजेशन गोल. सेकेंड, इवन एम्प्लॉय विल ऑल्सो सफर इन लॉन्ग रन. नेक्स्ट, एस्पिरिट डी कॉर्प्स. द लिटरल मीनिंग ऑफ दिस टर्म इज यूनियन इज स्ट्रेंथ ऑफ टीम स्पिरिट अमंग स्टाफ. मैनेजर्स शुड ट्राई टू इम्प्रूव टीम स्पिरिट इन द ऑर्गेनाइजेशन बाई गिविंग क्रेडिट टू द वर्कर फॉर देयर अचीवमेंट्स. दिस प्रिंसिपल हेल्प इन क्रिएटिंग एटमोस्फियर ऑफ म्यूचुअल कोऑपरेशन विच इंस्पायर द पीपल टू इम्प्रूव द क्वालिटी एंड क्वांटिटी ऑफ आउटपुट वाइल कन्वर्सिंग विद द एम्प्लॉई. द मैनेजर शुड रिप्लेस आई विद वी विच फोस्टर द सेंस ऑफ बिलोंगिंगनेस एंड मिनिमाइज पेनाल्टीज. किसी भी फर्म में एम्प्लॉई को साथ में लेकर चलना चाहिए. आई की जगह वी का यूज करना चाहिए, मैं की जगह हम का यूज करना चाहिए, जिससे निश्चित तौर पर फर्म में एक टीम स्पिरिट की भावना बढ़ेगी और निश्चित तौर पर फर्म के जो टारगेट हैं आसानी से अचीव होंगे. नेक्स्ट, स्प्रिट डी कॉर्प्स. पॉजिटिव इफेक्ट ऑफ दिस प्रिंसिपल. नंबर वन, डेवलप्स टीम स्पिरिट. सेकेंड वन, अचीवमेंट ऑफ ग्रुप गोल्स. कॉन्सिक्वेंसिस ऑफ वायलेशन ऑफ दिस प्रिंसिपल. नंबर वन, टीम गोल मे नॉट बी अचीव्ड. सेकेंड, नो टीम स्पिरिट एंड मोर स्ट्रेस ऑन इंडिविजुअलिज्म. थैंक यू.